अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। जो बच्चे स्कूल जाने वाले होते हैं उनके सर में से जुएँ बहुत ज़्यादा होती हैं और ना ख़त्म होने वाली होती हैं। बिल्कुल साफ सर उनके नहीं रहते हैं क्योंकि स्कूल गोइंग बच्चे होते हैं, तो उनके सर में हर वक्त जुएँ रहती हैं जो कि माँ के लिए बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी का बायस बनते हैं। तो इस वीडियो में आपको एक ऐसी टिप बताऊंगी जिसको आजमाने से आप बच्चों के सर में से जुएँ क्या लीखें भी ख़त्म कर सकते हैं। और आपको बस ये करना है कि हफ्ते में आपने 1 या 2 दफ़ा ये अमल करना है। ऐसा करने से आपके बच्चों के सर बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे, उनमें से लीकें जुएँ तक के सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। अगर इस तरह की कंघी हम शादी करते हैं, इसमें जुएँ तो आ जाती हैं लेकिन लीखें वगैरह नहीं आती हैं जो कि सर में ही रह जाती हैं, जो कुछ थोड़े दिनों बाद बिल्कुल जुओं में मुंतकिल हो जाती हैं। तो बच्चों के सर साफ़ करना बिल्कुल मुश्किल काम है बहुत ज़्यादा, और जो उस घर की माएँ होती हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आपने क्या करना है, कंघी के ऊपर इस तरह की एक टेप लेनी है, वो एक साइड पर लगा देनी है। इस साइड पर लगाएंगे, इसको किस तरह इस्तेमाल करना है वो मैं आपको आगे बताती हूँ। तो आप इस तरह इसको कंघी पे लगा लेंगे ताकि इसके तंते बिल्कुल इसमें ढक ना जाएँ, थोड़े थोड़े नंगे होने चाहिए, नज़र आने चाहिए, ताकि आप इजीली इसको सर में फेर सकें। तो अब आप इस टेप को लगाने के बाद इसको सर में फेरेंगे तो इस टेप में जो भी जुएँ लिखे वगैरह थके होंगे वो सारी इस टेप के ऊपर चिपक जाएंगी और नीचे भी नहीं गिरेंगी। वरना ऐसे होता है कि हम लोग जब भी सर में कंघी करते हैं बच्चों के, तो जुएँ आधी नीचे गिर जाती हैं। तो इससे ये होगा कि इसके सारी जो जुएँ तक वगैरह होंगी सब इसके ऊपर टेप के साथ चिपक जाएंगी और नीचे दाएं बाएं कहीं पे भी नहीं गिरेंगी, ना इन कपड़ों पे ना ज़मीन पे। तो ये टिक बहुत ज़्यादा आजमुदा है, फ़ायदेमंद है, कारआमद है। आप इसको लाजमी ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये देखिए मैंने सिर्फ 2-3 दफ़ा फेरी तो इसमें लीकें जुएँ तक भी आ गई हैं। ये अमल आपने हफ्ते में 1 से 2 दफ़ा करना है। ऐसा करने से आपका सर, बच्चों का सर बिल्कुल ही साफ़ सुथरा हो जाएगा। क्योंकि बच्चे जब स्कूल जाते हैं तो तरह तरह के बच्चों के साथ बैठते हैं, उनके इस तरह एक दूसरे के सर की जुएँ एक दूसरे के सर में चल जाती हैं। रोज़ाना ही सर साफ़ करना माओं के लिए मुमकिन नहीं होता क्योंकि उन्होंने घर के दूसरे काम भी देखने होते हैं। तो आप इस अमल को हफ्ते में 1 या 2 दफ़ा आजमाएँ, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और बच्चों के सर बिल्कुल ही साफ़ हो जाएंगे। इस अमल से ना सिर्फ जुएँ साफ़ होंगी बल्कि इससे जो जुओं की लीखें और तखें वगैरह भी होती हैं वो भी बिल्कुल साफ़ हो जाएंगी। तो आपने इस तरह इसको फेर लिया अच्छी तरह, सारी जुएँ जो लीखें वगैरह सिर्फ इस टेप के साथ चिपक गई हैं, दाएं बाएं ये कपड़ों के ऊपर कहीं पे भी नहीं गिरी। इस कंघी को फेरने के बाद आपने क्या करना है कि इस टेप को इस तरह से उतारेंगे। आप देख सकते हैं कि सारा जो कचरा था इस टेप के साथ चिपक गया है। आप इस अमल को ज़रूर आजमाइएगा, हफ्ते में 2 दफ़ा करना काफ़ी रहेगा। तो 1 महीने 1.5 महीने के इस्तेमाल से आपको वाज़ेह तौर पर फ़र्क महसूस नज़र आएगा। तो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इस तरह कंघी मैंने फेर ली और टेप उतारने के बाद इसको मैं लपेट कर डस्टबिन में फेंक दूँगी। इस तरह से ये होगा ये कहीं की भी गिरेगी भी नहीं और कंघी भी देखिए बिल्कुल साफ़ सुथरी है, कंघी भी गंदी नहीं हुई है। तो आप ट्रिक को ज़रूर आजमाइएगा और मुझे इसका फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको ये टिप पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो ये टिप बहुत ही ज़्यादा आज़मूदा है, काफ़ी पुरानी टिप है, बड़ी अमीर की टिप है लेकिन बहुत ज़्यादा कारआमद है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। माशाल्लाह।